रेडी। प्रदेश में एक तरफ जहां अधिकतर किसान धरती की सेहत से खिलवाड़ करने से नहीं चूक रहे, वहीं जहरीली हुई जमीन की चिंता करने वाले भी सामने आ रहे हैं। खेती से जुड़ी सुखद तस्वीर यह भी है कि प्रदेश का किसान जैविक खेती में दिलचस्पी दिखा रहा है। विराम। वर्तमान में राज्य के 2 लाख से ज़्यादा किसान जैविक खेती से नाता जोड़ चुके हैं। विराम। सच तो यह भी है कि अत्यधिक उत्पादन लेने के लालच में खेती में रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का अंधाधुंध उपयोग होने लगा है और रासायनिक उर्वरक व कीटनाशकों से पैदा हुआ अनाज, फल और सब्जी मानव स्वास्थ्य के लिए हानिकारक साबित हो रहे हैं। विराम। रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों के उपयोग से किसानों को तात्कालिक लाभ तो मिल जाता है, लेकिन इससे भूमि की उर्वरता, जल और वायु की गुणवत्ता पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। विराम। रासायनिक उर्वरकों के उपयोग से भूमिगत जल में नाइट्रेट का स्तर बढ़ता जा रहा है। विराम। इन जहरीले रसायनों के सीधे संपर्क में आने से कई तरह की बीमारियां होने लगी है। पैरा। अत्यधिक उत्पादन लेने की रफ्तार मानव एवं जमीन दोनों की सेहत के लिए खतरनाक एवं चिंताजनक है। विराम। ऐसे में विकल्प जैविक खेती ही है। विराम। इसीलिए लंबे समय से जैविक खेती की परंपरागत पद्धति को फिर से अपनाने की ज़रूरत महसूस होती रही है। विराम। देखा जाए तो जैविक खेती से पैदा हुआ अन्न ही स्वस्थ और सुखी जीवन का आधार है। विराम। वैसे जैविक खेती से जुड़ा दूसरा पहलू यह भी है कि इसको बढ़ावा देने के प्रयास उतने कारगर साबित नहीं हो रहे हैं जितनी मौजूदा समय की ज़रूरत है। विराम। सबसे बड़ी कमी तो जागरूकता का अभाव है। विराम। हाँ, यह सच है कि जैविक खेती में पारंपरिक खेती की तरह ही उपज पाने के लिए ज़्यादा ज़मीन की ज़रूरत होती है। विराम। साथ ही कम कुशल सिंचाई प्रणालियों के कारण ज़्यादा पानी की भी ज़रूरत होती है। विराम। इन सबके बावजूद हमको यह नहीं भूलना चाहिए कि जैविक खेती के उपयोग से किसान या उत्पादक को दूरगामी लाभ प्राप्त होने के साथ साथ इसकी उत्पादन लागत भी 25-30% तक कम हो जाती है। साथ ही यह भूमि की गुणवत्ता एवं उर्वरता बढ़ाकर भूमि में कार्बन अवशेष की मात्रा को भी बढ़ाता है। विराम। समग्र रूप से यदि हम जैविक खेती को अपनाते हैं तो हमने केवल अपनी धरती को सुरक्षित रख सकते हैं, बल्कि आने वाली पीढ़ियों के लिए एक स्वस्थ पर्यावरण भी सुनिश्चित कर सकते हैं। विराम।